नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि ब्रेक पैड जब ख़त्म हो जाता है तो आवाज़ करता है। अगर आप ब्रेक पैड ख़त्म होने के बाद अगर आप काम नहीं कराते तो देखो ये डिस्क जैसे कट गया है ना, लाइनिंग आ गई है, पूरा ऐसे डिस्क ख़त्म हो जाता है। और इसी पे अगर आप ब्रेक पैड खाली डाल देंगे तो ब्रेक पैड जल्दी से चला जाता है। तो क्या करना चाहिए आज वो मैं बताता हूँ, वीडियो के साथ बने रहो। फ़िलहाल मैं बात करता हूँ, ठीक है। और वीडियो पूरा देखा करो और कमेंट यार ज़रूर आप लोग किया करो। तो इस पे अगर आप ऐसे ही ब्रेक पैड खाली डाल के दे दिए तो ब्रेक पैड बहुत जल्दी से चला जाता है, ठीक है। बहुत जल्दी ब्रेक पैड चला जाएगा। और ब्रेक पैड ख़त्म होता है तो आवाज़ करता है, उसमें एक स्टॉपर लगा होता है, स्टॉपर जो कि आवाज़ करता है। मैं आप लोगों को बताऊंगा, दिखाऊंगा कि स्टॉपर कैसा होता है, क्या होता है। लेकिन वीडियो के साथ बने रहो यार प्लीज़, ठीक है। और कमेंट तो ज़रूर किया करो कि हाँ वीडियो अच्छा लगा। तो हम ये इसको खोलेंगे, पूरा खोल के निकालेंगे। देखो खोल के निकाला है मैंने, ठीक है दोनों। अब ब्रेक पैड देखो क्या रहता है इसमें, देखो ऐसा, ये देखो स्टॉपर लगा रहता है उसमें। देखो स्टॉपर कैसा होता है, उसमें जो क्लिप नुमा लगा रहता है वो स्टॉपर होता है। अब इसे हम देंगे लेद पर, ठीक है। ये लेद पर देंगे, देखो इस पर लाइनिंग आ गया है। दोनों लेद पर कटिंग बराबर होगा। और कटिंग कैसे होता है वो भी दिखाएंगे आपको कि कैसे कटिंग। देखो एक कटिंग हो रहा है लेद पे, ठीक है। ऐसे पूरा क्लीन किया जाता है, इसको कटिंग करके पूरा मिला के कटिंग होता है, ठीक है। तो ये लेद पे देखो कटिंग हो रहा है, लेद मशीन पे, ठीक है। इसको कहीं कहीं बोलते हैं खराद मशीन, तो ये खराद मशीन ही समझ लो। ऐसे कटिंग होता है, डिस्क पूरा कटिंग होगा तो जाके ये एकदम नए जैसा होता है। पूरा कटिंग होने के बाद एकदम नए जैसा दिखेगा। फिर आप ब्रेक पैड लगाओगे, ब्रेक पैड डाल दोगे तो ब्रेक पैड बहुत ज़्यादा चलेगा और ब्रेक पैड जल्दी ख़त्म नहीं होता है, ठीक है। तो फिलहाल ब्रेक भी अच्छा लगता है, बहुत अच्छा पकड़ता है जैसे लोग बोलते हैं। तो ये डिस्क कटिंग हो रहा है। डिस्क कटिंग करने के बाद हम आपको, तो दोस्तों हम दिखाते हैं इसको। डिस्क कटिंग हो जाएगा तो कैसा कटिंग होने के बाद दिखता है ये एकदम नए जैसा हो जाता है। और डिस्क नए जैसा जब हो जाता है और फिटिंग भी अच्छा होता है, ब्रेक पैड भी चलता है, देखो एकदम नया ब्रेक पैड भी देखो एकदम नया है। और ये एकदम देखो नए जैसा एकदम हो गया, ठीक है। तो जब ये कटिंग हो जाता है तो एकदम नए जैसा होता है और ब्रेक पैड भी बहुत अच्छा पकड़ता है, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे करना चाहिए। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक कमेंट ज़रूर करें और दोस्तों में शेयर करें। हाँ तो दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ ब्रेक पैड में, ये देखो स्टॉपर लगा रहता है। ये क्लिप नुमा जो है हर गाड़ी में आता है, किसी में प्लास्टिक का लगा रहता है, सेंसर का बना के देता है इंपॉर्टेंट गाड़ियों में। नहीं तो हर गाड़ी में ऐसा ब्रेक पैड में लगा रहता है, चाहे छोटी गाड़ी हो चाहे बड़ी गाड़ी हो आपकी, लेकिन इसमें स्टॉपर देता है। तो जब स्टॉपर के पास ब्रेक पैड ख़त्म हो जाता है तो ब्रेक जब भी हम दबाते हैं या मारते हैं ब्रेक पैड तो सी करके आवाज़ आता है, सी करके आवाज़ आता है, ठीक है। आराम से हल्का सा ब्रेक मारेंगे तो सी करके आवाज़ आता है। तो समझने का हमारा ब्रेक पैड ख़त्म हो गया है, ठीक है। और ले जाके मैकेनिक के पास, आप मैकेनिक के पास ले जाओ, ब्रेक पैड डलवाओ उसमें, या फिर अपना डिस्क कटिंग करा के ही ब्रेक पैड डालें। ब्रेक पैड कटिंग करा के जब डालोगे डिस्क ब्रेक पैड तो बहुत दिन तक चलेगा दोस्तों। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करें।